सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस, मैं हूँ आराध्य और मेरे चैनल का नाम है आराध्य टॉयज़ एंड मोर। तो गाइस, अगर आप टॉयज़ में इंटरेस्टेड है तो ज़रूर मेरे टॉय चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो इसमें नंबर 1 फीचर से मैं आपको बता दूँ, जैसे कि दिखाता हूँ। ओपन करना मुश्किल होता है इसे। जैसे यहाँ पर 2 कारें आ जाएंगी। नंबर 1 फीचर इसका नंबर 1 फीचर हिडन प्लेस। बहुत मुश्किल होता है इसे। 2 गाड़ियाँ आ गई है फिर 2 गाड़ियाँ ऊपर, फिर यहाँ पर आ जाएंगी गाड़ियाँ, बहुत सारी गाड़ी। ये मुझे लगता है यहाँ पर 50 लिखा हुआ है ना, तो 50 गाड़ियाँ आ सकती है। देखिए, तो गाइस, अगर आपको ऑर्डर करना है तो अमेज़ॉन से ऑर्डर कर दीजिएगा, और अगर आपको मतलब बाहर से बुक लेना है तो हेमलीज। तो गाइस चलो, अब हम नीचे वाले फीचर्स की बात करते हैं, और ऊपर वाले एक फीचर का बता देता हूँ कि जैसे आप ऊपर अगर सारे फीचर गाड़ियाँ रख देना पहले, तो वो आगे करेंगे तो गिर जाता है, तो सारी गाड़ियाँ भी गिर जाती है। तो गाइस, सबसे पहले नीचे वाले फीचर में करना, यहाँ पर गाड़ियाँ आएंगी। एक ये फीचर होगा या उसका, देखिए एक बार दिखा देता हूँ आपको वापस। देखिए, अब देखिएगा इस यहाँ पर ये टाइट करता है ओपन। मैंने इसे लूज कर रखा है इसलिए ओपन हो गया। इसे देखिए, ये टाइट हो गया। अगर आपसे होता नहीं ना तो स्पून से कर दीजिएगा। तो अभी मुझे हो नहीं रहा है, तो फिर यहाँ पर मैं बता देता हूँ, ये भी वैसे ही होता है जैसे ये वाला हुआ। अब ये भी टाइट नहीं हुआ। तीन गाड़ियाँ या वैसे ही 3 गाड़ियाँ वैसे ही सेम। तो गाइस, ये है हमारा ट्रक हॉट व्हील्स। गाइस, अब आती है नेक्स्ट बारी। तो यार 30 ट्रक। तो गाइस, उस ट्रक को भी हम बाय बाय बोल देते हैं। बाय ट्रक हॉट, बाय बाय हॉट व्हील्स ट्रक, वी विल मीट यू अगेन, बाय। तो गाइस, अब बारी आती है FL430 टॉय आरएस का है। बेंगलोर टॉय आरएस से खरीदा था मैंने, जब मैं बेंगलोर में था। अभी मैं बड़ौदा में हूँ। तो गाइस, सबसे पहले मैं पीछे का स्पेस दिखा देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर जैसे कचरा आ जाएगा सब कुछ, इसे ऐसे को बंद करना पड़ता है, ऐसे ये कचरे को बंद कर दीजिए। और आपको बता देता हूँ ये कैसे खुलता है। ये वाला, हाँ, इसे नीचे कर दीजिएगा। हो गया। तो देखिए, फ्रंट लुक, साइड लुक, अदर साइड लुक, बैक लुक। और इसका मेन फीचर बता देता हूँ कि ऊपर नीचे हो सकता है। ऊपर करोगे तो ये ऐसे होगा। तो ये ये ऑटोमेटिक है, पर ये पुराना है ना मेरे लिए, इसलिए ये ख़राब हो गया है, इसलिए ये चल नहीं रहा। वरना अगर नया खरीदोगे तो ये ऊपर बचना और नीचे हो गया। फिर यहाँ पर जैसे सायरन वायरन बजते हैं यहाँ का। फिर देखिए, फिर 430। गाइस, आज की वीडियो हम यही ख़त्म करते हैं, और हम ट्रक को भी बाय कहते हैं, और हम भी बाय बाय करते हैं। बाय ट्रक, बाय फ्रेंड्स, बाय बाय, सी यू इन नेक्स्ट वीडियो, बाय। और गाइस, हम नेक्स्ट वीडियो में हॉट व्हील्स कार के बारे में बात करेंगे। बाय, सी यू इन नेक्स्ट वीडियो।